सही मैं खाली इतना एक सेकंड देख लेता हूँ कैसे लग रहा है एक let's go for it I'm sure हमारा बेटा तो एक्टर ही बनेगा parents का लव I think that's the best part this was amazing yes बहुत मजा आया नमस्कार सोशल समिट डिजिटल के इस एपिसोड में एक बार फिर से आपका स्वागत है वरुण आपके जो दोस्त हैं कुछ आपके जो चाहने वाले हैं आपके सराउंडिंग्स में वो कैसे लेते हैं आपको उनका क्या कहना है कि वाओ टीवी पे देखा अरे यार वरुण तो टीवी पे आता है और कमर्शियल्स में आता है आपका जो सर्किल है वो कैसे आपको लेता है किस तरह से लेता है दे डोंट टेक मी सीरियसली कि अगर ये एक्टर बन गया तो हमसे अलग तरीके से बात करेगा इनफैक्ट स्टार्टिंग में तो मुझे सीरियस एज एन एक्टर भी सीरियसली नहीं लेते थे कि ये बस इतने सालों से बोल रहा है एक्टर एक्टर है एक्टर एक्टर है पर देखो देखा तो है नहीं कहीं पे तो लाइक कभी कभी मुझसे सीरियस बातें भी करते थे कि वरुण यार तू ट्राई कर रहा है आई एम जस्ट रियली वरिड अबाउट यू कि आर यू श्योर यू वांट टू कंटिन्यू दिस इट्स बीन अ कपल ऑफ इयर्स नाउ डू यू वांट टू गो बैक टू एडवर्टाइजिंग और समथिंग और जर्नलिज्म एंड आई वुड से नहीं यार लास्ट ईयर तक तो मैं यहाँ तक भी नहीं पहुँचा था तो इस साल मैं यहाँ पहुँचा हूँ फिर नेक्स्ट ईयर जब मुझे मिलते तो वापस से वही सवाल पूछते कि आर यू श्योर यू वांट टू कंटिन्यू दिस And I would just be hopeful again and say, last year तो मुझे मिला था तब मैंने वो काम नहीं किया था इस साल मैंने ये काम किया है सो आई थिंक इट्स अभी तो आई थिंक सभी दोस्तों के ऊपर आई मीन टूवर्ड्स मी दे ऑल हैव अ लॉट ऑफ फेथ एंड अ लॉट ऑफ कॉन्फिडेंस नॉट जस्ट फ्रेंड्स उनके पेरेंट्स भी बोलते हैं कि हमने वरुण को देखा या रिसेंटली एक दो दोस्तों के भाइयों का फोन आ गया कि वरुण हम देखो जानते हैं when you were in school and now I see you doing a lot of work. I just want to call and tell you that, you know, you're doing great and I as your friend's brother feel very proud to say that I know you. So Sweet. That happens. Jo relatives or dost out of India settled hain kafi log. To wahan se unka screenshot aa jayega Instagram pe ki you're on TV right now. Ya kuch kuch projects jo mujhe pata nahi hote release ho chuke hain wo mujhe bhejenge links ki see your new work is out. So it's really really overwhelming I think. Because abhi baat aise ho gayi na sir ki now it's no longer that Varun Wazir is an actor. Now it's become like the whole circle who was with me since the time I started struggling wo sabki aashaye abhi puri hone lagi hain so it's almost like a community that is coming together for one cause that they want to see me on screen aapne abhi zikr kiya tha aapka jo bachchon ke sath connection hai jo bachchon ke sath aap theater activities karte hain ya unki birthday parties mein jo aap performance karte hain you know kids are you know very close to my heart as well and you know I would love you to you know share something about them unke sath jo ye feeling aati hai unke sath baithne ki unse baatein karne ki unko sikhane ki unse bahut kuch seekhne ki sir again this happened by chance Kwasar Padamsi was organizing a workshop jo ek Abhishek Sahagar ke director hai he was going to be conducting it and they wanted some mentors for the children who would be there as a supportive cast during the play. So the children will be the main cast and the adults who are part of the workshop will be a supportive cast because it was going to be performed at Prithvi. So that's when it started, the journey started where I started interacting with children. I was myself, I think about 20-21 and I started interacting with children who were 8-10. But since then that happened, then I was roped in for another production, school production for an annual day where I had to assist somebody to direct an annual production with 400 kids. Okay. So I started again assisting somebody and dealing with children, taking their rehearsals. And I think slowly and gradually what happened is in 2017, I was again looking for different avenues to make money and I came across the fact that I can actually be a speech and drama instructor in a school. And I just applied for it without any no-brainer. I said, let me just apply and see ki kya hoga, dekhte hain. And then that worked out. And I used to conduct almost 10 sessions in a day, back to back. 8:30 to 3 o'clock, you have back-to-back classes. Ji. So after conducting back-to-back sessions also, I used to not feel really tired. So that happened. And then, like I said, I was introduced to this company called Nutty Scientist. Wahan pe I had to go and perform science shows for kids. So I think my journey towards kids just seamlessly happened and now I also teach speech and drama to kids. The question was, you know, I mean,
it's so the relation with them is so seamless that they don't consider me as a sir or a teacher person, because unko starting se teacher aisa raha hai, do this, do that, listen to me. So they treat me like a friend who they can talk to, tell me, Varun, I don't want to do this today, I'm not in the mood, and I'm like, okay, that's all right, let's do something else that you want to do today. So and there's a lot of learning that I see from children, because unka jo bhi expressions hai, it's very unfiltered. If they're liking a particular thing, I can see they're smiling, laughing. If they're not, then I can see they're bored. So I can gauge from them really early. But I don't know what is it about them. It just keeps me engaged. Like, agar aadhe ghante ka bhi class ho, I might end up taking it for an hour because I don't realize the time is passing by, or it's no longer. Sir, actually, I've realized ki agar aap jo cheez पैसों के लिए करोगे तो यू विल थिंक कि मैंने आधे घंटे का टाइम बोला, आई विल स्टॉप इट एट हाफ एन आवर. फॉर मी स्टार्टेड ऑफ टीचिंग स्टार्टेड ऑफ एज अ पैशन प्रोजेक्ट, कि आई जस्ट वांट टू इंटरैक्ट विद चिल्ड्रन एंड गेट पेड फॉर इट. आई मीन देयर इज नथिंग बेटर दैन आई कैन आस्क फॉर. सो आई थिंक जस्ट बीइंग अराउंड देम कीप्स मी एक्चुअली फील यंग, इट मेक्स मी फील यंग टू बी अराउंड देम. सो आई थिंक दैट्स अनदर रीजन दैट आई लव टीचिंग एंड बीइंग अराउंड देम. ये बहुत इंटरेस्टिंग है, और बच्चों के साथ काम करने का अलग ही मजा है. उनको खुश देखकर ना मुझे खुशी मिलती है. यू नो दे से दैट यू मेक चिल्ड्रन हैप्पी एंड यू फील रियली हैप्पी. सो आफ्टर आई फिनिश अ परफॉर्मेंस और अ क्लास, आई नो आई एम गोइंग टू गेट पेड, बट इफ दे कम टू मी एंड टेल मी दैट यू नो आई रियली एंजॉयड व्हाट यू डिड और आई रियली एंजॉयड टुडेस क्लास, दैट फीलिंग इज सो सैटिस्फाइंग दैट आई एम लाइक ओके आई हैव डन अ डीसेंट जॉब टुडे. अगर कोई भी बच्चा ये बोलता है कि मैं लेखक बनना चाहता हूँ, मैं कहानीकार बनना चाहता हूँ, मैं कलाकार बनना चाहता हूँ, तो समाज की तो बात छोड़ ही दीजिए, रिश्तेदारों की बात तो छोड़ ही दीजिए, घर वाले पेरेंट्स ही बोलते हैं कि मतलब क्या हो गया इसको, यू नो व्हाई यू वांट टू डू दिस, एंड अपना करियर क्यों बर्बाद करना चाहते हो. और जो एक ट्रेडिशनल जॉब्स हैं, डॉक्टर बनो, इंजीनियर बनो, बैंकिंग की तैयारी करो, कॉम्पिटिशन्स दो, तो उन पेरेंट्स को वरुण आप क्या कहना चाहेंगे, क्या बताना चाहेंगे कि यू नो अपने बच्चों की सुनो, मतलब लेट देम डू व्हाट दे वांट टू डू, मतलब उनको रोको मत, मतलब प्लीज उनको थोड़ा सा आई वुड से गाइड करें कि ये कितना इम्पोर्टेंट है. सर आई थिंक आपकी जो बात रही कि पहले के टाइम में सर प्रोफेशन ही काफी लिमिटेड थे, या तो आप अपने डैड के बिजनेस को ज्वाइन कर सकते हो, या तो आप डॉक्टर बन सकते हो, या तो आप CA बन सकते हो, BCom था पहले खाली, ज्यादा ऑप्शन नहीं थे. बट अभी जो आपके लिए एवेन्यूज हैं in terms of professions, they are way wider, and parents are not necessarily aware about it. कि क्या मेरा बेटा social media पे रहके पैसे कमा सकता है, Facebook पे रहके पैसे कमा सकता है? So for them it's more like a fun factor or an entertainment thing, but not like a serious way of making money. So I would say that as a parent you have to be worrisome about your child, and so were my parents. In fact, in spite of encouraging me to pursue what I wanted to, at the back of their head, my mom, Masi and dad would just tell me one thing, that, you know, Varun, that we have seen in front of our eyes that there have been people who've been trying to pursue acting for the last 10, 20 years. And hamara bas ek hi dar hai ki tu unke jaisa nahi ho jaye. So you don't have to be an other person who's trying for the last 20 years. So do what you want to do, as long as it makes you happy, but always finish your education first. And कहीं ना कहीं सर मैंने ये भी देखा था कि you know एक myth रही है कि actor वो इंसान है जो पढ़ा लिखा नहीं है, जो कुछ नहीं कर पाया वो actor बन जाता है. तो मुझे उस myth को भी कहीं ना कहीं wrong proof करना था, and I wanted to pursue education first so that I am an educated, intelligent actor who can decide for himself what is right, what is wrong. And I can always fall back on something that I have to, if ever need be. So I would just say to those parents that, you know, let them pursue what they have to. And you need to have a little trust in them. Because if, you know, when they're thrown out there in such a big, I would say jungle rather, the only protection that they can have is from their parents. So if parents wouldn't trust them or give them time, then I don't think they'll get another chance, and we get only one life to live. So at least try karna to banta hai about what you want to do. I would say the same thing. Like my parents also were very scared ki ye kya karega, kaise karega, aur khas karke jab dad ke
दोस्त के बेटे अब्रॉड जा रहे हैं पढ़ने के लिए कि वो तो वहां चले गया, वो शर्मा जी का बेटा ये कर रहा है, शर्मा जी का बेटा वो कर रहा है. तो आई जस्ट यूज टू कॉन्स्टेंटली एट द बैक ऑफ माई हेड हैव द फैक्ट दैट आई डोंट वांट टू डिसअपॉइंट माई पेरेंट्स. वो चाहते हैं कि मैं हर महीने सेल्फ सफिशियंट रहूं, मैं उतना करना चाहूंगा, जो भी मैं घर पे कंट्रीब्यूट कर सकता हूं मैं करूंगा, बट आई वांट टू कंटिन्यू एक्टिंग. एंड मैंने ये चीज उनको स्टार्टिंग में बता दी थी कि आई विल बी मेकिंग एक्स अमाउंट ऑफ मनी एवरी मंथ, बट लेट मी कंटिन्यू एक्टिंग. एंड दे वर ऑल फाइन विद इट, एज लॉन्ग एज यू आर मेकिंग मनी फ्रॉम इधर राइटिंग, जर्नलिज्म, टू कुछ भी कर ले, वी डोंट अंडरस्टैंड ऑल दोज थिंग्स, बट सिंस एज लॉन्ग एज यू आर मेकिंग मनी एंड यू ट्राइंग फॉर एक्टिंग, वी आर विद यू. क्या क्या शौक है आपके, क्या क्या करते हो आप, क्या क्या शौक है आपके, क्या क्या करते हो आप? सर मुझे आई मीन यू नो बिकॉज इट ऑल्सो स्टार्टेड ऑफ एज अ मिथ कि एक एक्टर को अच्छी बॉडी बनानी चाहिए. सो आई अलॉन्ग विथ माई फ्रेंड राइट आफ्टर स्कूल वी स्टार्टेड गोइंग टू अ जिम टुगेदर. उसने तो छोड़ दिया, मैं करते आ रहा हूँ, बट उसका कुछ ज़्यादा ट्रांसफॉर्मेशन दिख नहीं रहा है. बट इट रियली वर्किंग आउट और रनिंग जस्ट गिव्स मी अ लॉट ऑफ पीस ऑफ माइंड. व्हेन आई लिसन टू माय ओन ब्रेथ इट जस्ट काम्स मी डाउन. सो वर्कआउट करना, म्यूजिक सुनना, आई एम नॉट आई हैव गॉट टू लेफ्ट लेग्स बट आई स्टिल लाइक टू ग्रूव एंड डांस सिंग. एंड आई थिंक बचपन में पेंटिंग क्या करता था ओके तो वो छूट गई है. कुछ कुछ अच्छी आदतें जो आपकी रहती हैं वो छूट जाती हैं जब आप बड़े हो जाते हैं. बट ड्राइव पे जाना आई लव ड्राइविंग, आई एम वेरी फैसिनेटेड अबाउट कार्स. सो दैट इज अनदर थिंग दैट कीप्स माय इंटरेस्ट. कभी कोई नई गाड़ी रिलीज होती है आती है तो हम लेकर इसमें ये है उसमें वो है. सो मुझे जीप का बड़ा शौक है, तो इट्स वन ऑफ माई ड्रीम्स टू ओन अ जीप समडे. सो दैट इज अनदर इंटरेस्टिंग हॉबी बिकॉज वो जो पूरा लाइफ स्टाइल है कि इंसान जीप में चला रहा है, ऑफ रोड जा रहा है, फिर जीप से उतरता है, वो पूरी आई मीन यू नो बिकॉज आई हैव नॉट सीन दोस थिंग्स. सो दैट इज समथिंग विच इज अगेन एस्पिरेशनल टू डू थिंग्स. बाइक चलाना मुझे रिसेंटली तक नहीं आता था बिकॉज लाइक आई सेड पेरेंट्स काफी प्रोटेक्टिव रहे हैं. सो तू गाड़ी चला ले बट बाइक नहीं देंगे हम तो चलाने. तो आई स्टार्टेड लर्निंग रिसेंटली. सो दैट इज समथिंग दैट हैपेंड. आई डिडंट नो हाउ टू स्विम बिकॉज आई थिंक किसी को मेरी मॉम ने कहा था कि आपके बेटे की कुंडली में आपको उससे पानी से दूर रखना है. तो मुझे स्विमिंग नहीं आती थी काफी टाइम तक. बट लास्ट ईयर आई मीन बिफोर द पैंडेमिक स्टार्टेड आई स्टार्टेड लर्निंग स्विमिंग एज वेल. सो आई फील स्लोली एंड स्टेडली आई एम जस्ट ट्राइंग टू ब्रॉडन माय स्किल सेट्स कि क्या पता कब कौन सा स्किल सेट काम आ जाए. कुछ आइडियल्स जिंदगी में, कुछ लोग यू लुक अप टू कि ये इंसान, ये शख्स, एज एन एक्टर किसी को आप देखते हो हाईली रिगार्ड करते हो, एज अ ह्यूमन बीइंग किसी को आप फॉलो करते हो हाईली रिगार्ड करते हो, इट कुड बी एनीबॉडी, देयर कुड बी एनीबॉडी, कोई भी जिनको आप देखते हो और कहते हो कि हाँ इस इंसान की तरह बनना चाहिए, ऐसा कुछ करना चाहिए, ऐसे कुछ लोग जिंदगी में. सर देयर आर टू पीपल दैट आई एक्चुअली लुक अप टू. आई मीन लाइक आई सेड वर्किंग विद शाहरुख खान वाज वन थिंग. लॉट ऑफ पीपल डोंट नो दैट ही इज माय नेबर. सो ही इज माई नेबर, सलमान खान इज माई नेबर. सो बचपन से मैं वही कहता रहा हूँ कि जो एक स्टार बनने की क्वालिटी वो ऑलरेडी है. शाहरुख खान बाजू में है, सलमान खान बाजू में है, मैं बीच में रहता हूँ बट अभी तक बना नहीं हूँ. बट आई थिंक आई सॉर्ट ऑफ हैव दोज क्वालिटीज देयर नेचुरली. सो आई डोंट नो देयर समथिंग अबाउट हिम वेदर इट्स एक्टिंग और वेदर इट्स हिज होल जर्नी ऑफ कमिंग फ्रॉम नथिंग टू एवरीथिंग नाउ दैट I mean, even when I was on the set with him, just observing him from a distance, just looking at him, the way he takes everything, everything had charm, right from picking up a keys to just walking or moving his hand, to talking to people, so humble. So I think he is one person that I really, really, really look up to in terms of that. If I end up becoming a percentage or two of what he has become in his professional life, I think I would be happy. And so there is second person that I would like to mention is John Abraham. I think not a lot of people know about this. And I don't know how good an actor he is, but he's an amazing businessman and a human being. With whatever skill set that he has achieved everything that he wanted to for himself.
there's a very interesting story, sir. I was working in Jam magazine as a journalist and I had just started interviewing celebrities. And unki PR, public relation ko phone karna padta hai ki I am from this publication, I am interested to interview this celebrity for this movie. So, John Abraham ki movie aa rahi thi in 2010. And I called up the public relation, I said I'm calling from this, I called up the PR and I said I'm calling from this publication, I want to interview him. And they said sorry, but he wouldn't give an interview to this publication. And she just hung up on me. And I was like, arre, ये क्या हुई, मतलब आई एम अ यंग जर्नलिस्ट 21 इयर्स ओल्ड, आई वांट टू इंटरव्यू हिम, तो आई डोंट नो, दैट्स समथिंग व्हिच रियली लाइक इट हर्ट मी एंड मेड मी रियलाइज कि ऐसे नहीं हो सकता यार, मतलब हु इज शी टू डिसाइड वेदर ही वांट्स टू गिव मी एन इंटरव्यू नॉट. सो दैट डे व्हाट आई डिड इज आई टुक अ कंपनी लेटर हेड, आई रोट अ लेटर ऑफ रीजंस व्हाई यू शुड गिव मी एन इंटरव्यू एंड इट वाज वेरी लेम इफ आई लुक बैक टू इट. इट्स दैट वेरी आई मीन लाइक यू नो बोलते हैं बच्चों ने लेटर लिख दिया हो, रीजन वाई यू शुड गिव मी एन इंटरव्यू बिकॉज यू स्टे एट बैंडस्टैंड एंड आई स्टे एट बैंडस्टैंड एंड वी आर नेबर्स, बिकॉज यू ओन अ जिप्सी एंड आई ऑलवेज वॉन्ट टू ओन वन, बिकॉज यू आर एन एक्टर एंड आई एम अ बडिंग एक्टर, सो मैंने बिकॉज यू आर इन जयहिंद एंड आई वॉज ऑल्सो इन जयहिंद, सो मैंने ऐसे रीजन लिख दिए एंड लास्ट में मैंने लिख दिया बिकॉज आई अर्न माई ब्रेड बटर थ्रू जैम, जैम वॉज अ मैगजीन. सो मैंने लिख दिया, नंबर लिख दिया अपना और बाजू वाली बिल्डिंग में, तो जस्ट बिफोर हेडिंग आउट टू द जिम मैं गया उधर, मैं बोला वॉचमैन को कि ये लेटर देना है मुझे उनको, अच्छा अच्छा ऊपर थोड़ी जा सकते हो, लेटर छोड़ दो इधर, बोला नेचुरली. सो आई लेफ्ट द लेटर विद द वॉचमैन एंड आई स्टार्टेड वॉकिंग आउट विद माई ब्रदर टूवर्ड्स द जिम, शाम का टाइम था एंड ओके विद इन 5 मिनट्स आई गेट अ फोन कॉल ऑन माई मोबाइल विद द फ्लैशिंग अननोन नंबर. So I'm like, unknown number, मतलब number ही नहीं display हुआ, and I've never seen such a call before. And I picked up and he said, hey Varun, this is John Abraham here. I just received a letter. I was like, I told him, you actually called? So he's like, yes Baba, I called, that's a very sweet letter. Tell me, where do you want to do the interview? So I said, let's do it tomorrow. That was 2010. Today is 2021. Every time he sees me on the road, he'll stop the car. He'll talk to me. Every time I see him on the road or if I call out his name, he'll call me towards him. Every time I send him a message on birthdays or Navroz, he'll always reply back. So I think that is a connection which has happened, which is so natural. And I don't think even he knows the fact that I actually look up to him for the kind of person that he is. Amazing. In fact, मैं चीज बताना चाहूंगा, I don't know whether you know this or not. सुनील दत्त साहब भी एक जर्नलिस्ट थे. सुनील दत्त साहब को जो पहला ब्रेक मिला था वो एग्जैक्टली ऐसे ही मिला था जिस तरह की आप बात कर रहे हो. आपने ब्रेक अलग ढंग से लिया है, बट उनको कैसे ब्रेक मिला था मैं बताता हूँ. सुनील दत्त साहब गए थे दिलीप कुमार जी का इंटरव्यू लेने सेट पर, और उस सेट पर जब गए थे तो दिलीप साहब ने, यूसुफ साहब ने बोला कि तुम इतने लंबे चौड़े गुड लुकिंग लड़के हो, यंग, तुम एक्टिंग क्यों नहीं करते. तो उन्होंने बोला कि क्या मजाक कर रहे हैं भाई, मैं तो पत्रकार हूँ, आई एम अ जर्नलिस्ट, मैं तो इंटरव्यूज लेता हूँ एक्टर्स के. तो उन्होंने बगल में जो बैठे थे, आई थिंक प्रोड्यूसर और द डायरेक्टर, आई एम फॉरगेटिंग द नेम, उनको बोला कि भाई इस लड़के को देखो, ये तो कितना, ये तो हीरो बनने लायक. And after 3 months or 4 months, कॉलेज की कैंटीन में, तब वो पढ़ाई कर ही रहे थे ऐसा उन्होंने बताया है, और कॉलेज की कैंटीन में कोई एक उनके असिस्टेंट आए थे उन डायरेक्टर के, और बोले कि भाई तुम्हें खोजा जा रहा है, तुम हो कहाँ, तुम वापस आके मिले क्यों नहीं उनसे. तो बोले कि मैं क्या करूंगा मिलके. तो बोले भाई अगली पिक्चर स्टार्ट कर रही है, तुमको हीरो साइन करना. So, वो भी एक जर्नलिस्ट थे और वो भी इस तरह से, बहुत ही इंटरेस्टिंग स्टोरी है. ही बिकेम अ एक्टर एंड देन ऑब्वियसली, मतलब दत्त साहब तो फिर दत्त साहब भी बने. बट सच अ ब्यूटीफुल स्टोरी. तो यकीनन डेफिनेटली, मतलब इस तरह के जो इंस्पिरेशंस हैं लाइफ में, इस तरह के जो हम्बल लोग हैं, वो हमें बहुत कुछ सिखाते हैं और हमारी जिंदगी को बहुत कुछ देते हैं. रियली रियली यू नो आई मस्ट थैंक यू फॉर दिस यू नो अमेजिंग स्टोरी विच यू शेयर्ड, क्योंकि ये बताता है कि हम्बलनेस कितनी इंपॉर्टेंट चीज है. और मैं ये जरूर कहना चाहूंगा कि एक वक्त आएगा, बिकॉज यू आर,
मैंने आपके साथ काम किया एज अ डायरेक्टर एंड यू एज एन एक्टर. आप इंटेलिजेंट हो, आप बहुत हम्बल हो और आप बहुत हार्ड वर्किंग हो. और आने वाला वक्त शायद ये ऐसा जरूर होगा कि लोग बोलेंगे कि ये देखो वरुण का घर है, इसके बगल में शाहरुख खान जी रहते हैं और इसके एक तरफ सलमान खान जी रहते हैं. तो आई एम श्योर की बेस्ट विशेस हैं मेरी और हम सब की आपको, और जितने भी लोग देख रहे हैं ये भी चाहने वाले हैं आपको. और आई एम क्वाइट होपफुल कि बहुत सारे मैसेजेस आएंगे आपको, बहुत सारे लोग आपको कमेंट्स करेंगे, शेयर करेंगे, लाइक करेंगे, इस वीडियो को देखेंगे, आपसे कॉन्टैक्ट करेंगे और आपकी सफलता की कामना करें. सो थैंक यू सो मच वजीर, इट हैज बीन रियली वंडरफुल. बहुत मजा आया आपसे बातें करके. और आने वाले वक्त में डेफिनेटली जब थोड़ी चीजें नॉर्मल हो जाएंगी तो ये ऑन रिकॉर्ड ऑफिशियली मैं बोल सकता हूँ कि बहुत सारे प्रोजेक्ट्स, जैसे आपने बताया कि इसमें कोई फिट होता है या नहीं होता है, तुम फिट होते हो, जितने भी प्रोजेक्ट्स हैं मुझे लगेगा कि आप फिट होते हो. या अब आपने एक नया दृष्टिकोण दिया है मुझे कि जिसमें शायद पहले मैं सोचता कि आप फिट नहीं भी होते हो. यू नो, एक चॉकलेटी रोमांटिक यू नो नायक, एक विलन नेगेटिव शेड वाला, आई एम गोइंग टू कंसिडर. और हम लोग बहुत जल्दी काम करेंगे साथ में और फिर सेट पे खूब बातें भी करेंगे और बहुत मस्ती भी करेंगे. तो बस इस वादे के साथ कि बहुत जल्दी हम लोग दोबारा मिलेंगे, आज का इंटरव्यू हम खत्म करते हैं, आज का एपिसोड खत्म करते हैं और बहुत जल्दी आपसे मुलाकात होगी. थैंक यू सो मच वजीर. थैंक यू सो मच सर, इट्स वंडरफुल टू बी हियर एंड थैंक यू फॉर थिंकिंग ऑफ मी टू बी अ पार्ट ऑफ दिस शो दैट यू आर डूइंग. एंड आई वुड लाइक टू ऑल्सो से ऑन रिकॉर्ड द फैक्ट दैट एज एन एक्टर दिस इज माई ऑफिशियली फर्स्ट इंटरव्यू एंड वॉट बेटर वे टू स्टार्ट देन बींग इंटरव्यूड बाई यू. तो आज हम लोगों ने मुलाकात की वरुण वजीर से. आई एम श्योर की बहुत सारी चीजें हैं जो आप लोगों को सीखने को मिली होंगी, समझने को मिली होंगी, बहुत सारे किस्से, बहुत सारी कहानियाँ. बहुत ही मज़ा आया और बहुत ही मज़ेदार रहा यह इंटरेक्शन. जो ख़ास बात जो मुझे समझ में आई वो ये है कि आप कितनी भी बुलंदियों पे पहुँच जाएं, ऊंचाइयों पर पहुँच जाएं, आपके पांव ज़मीन पर ही टिके रहने चाहिए. यू हैव टू बी हम्बल बिकॉज वो एक बहुत बड़ा गूढ़ मंत्र है आपकी सक्सेस का. और दूसरी चीज़ जो मुझे समझ में आई कि हार्ड वर्क का कोई शॉर्टकट नहीं होता है. अगर आप मेहनत करते रहेंगे, प्रयासरत रहेंगे तो निश्चित रूप से सफलता आपके कदम एक न एक दिन चूमेगी. तो बस ऑन दैट नोट आज सोशल सुमित डिजिटल से मैं सुमित शॉ एक बार फिर आपको टाटा बोलता हूँ. तो एज यूजुअल खुश रहिए, स्वस्थ रहिए और मस्त रहिए. थैंक यू.